अफोर्डेबल प्राइस के अंदर मेकअप मिलना कितना मुश्किल है ना, लेकिन ये पूरी किट मिल रही है आपको सिर्फ 350 रुपये में। इसमें आपको टोटल 11 चीज़ें मिल जाएगी। ये ब्लू हेवन की मेकअप किट है। इसकी सारी चीज़ें ना बहुत अच्छी क्वालिटी की है। आपको कंप्लीट आई मेकअप मिल जाएगा, कुछ भी अलग से लेने की ज़रूरत ही नहीं है। और इसका जो फाउंडेशन है वो बस थोड़ा ठीक नहीं है, बाकी इसका ब्लश, इसके आई शेडो सब कुछ बहुत अच्छे है। इसका काजल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। इतनी कम प्राइस के अंदर इतनी अच्छी मेकअप किट मिलना बहुत मुश्किल है। तो अगर चाहिए हो तो लिंक के लिए कमेंट कर देना।